डाटा केबल टूटने के इस टाइप के केस बहुत होते हैं। तो इनमें होता क्या है, यहाँ से ये ऊपर की जो स्लिप लगी है ये कट जाती है और यहाँ से ही हमारे जो वायर्स हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ से इसको कट कर लेना है। फोर वायर्स हैं यहाँ पर। ये जो दो वायर्स हैं ये हमारे हैं डाटा ट्रांसफरेशन के लिए, और ये जो दो तार हैं ये बचे वाले ये हमारे हैं चार्जिंग पोर्ट के लिए। सबको ओपन कर लेते हैं। इसको कट कर लेते हैं। इस तरह से बिल्कुल थोड़ा सा ब्लेड निकालेंगे इस तरह से। इस साइड से भी ऐसे ही। इसके बाद क्या करेंगे, साफ कर लेंगे तो इसको कुछ इस तरह से ये हो जाएगा। इसको जब ओपन कर लेंगे तो ये इस तरह से निकल आएगा। अगर ये जो ढीली पड़ रही हो, अगर जो इसकी निप होती हैं अगर निप दब जाए, जैसे ये इसमें ये पिंस जो होती हैं ये अगर दब जाएं और फ़ोन पे अगर क्लिप ढीली आ रही है तो उसके लिए एक 18 नंबर सुई लें भैंस के लगाने वाली। इस तरफ से उसको ऐसे फंसाएं और ऐसे उठा के मोड़ दें। इस तरह से ऐसे फंसा के ऐसे उसको मोड़ दें। ऐसे ये आप 2 बार ही करेंगे करीब ना, तो ये पूरी क्लिप जो है वो ऊपर आ जाएंगी और आपके फ़ोन पे एकदम फिक्स आने लगेगी। अब ये जो इस पे वायर लगे हुए हैं इनको करेंगे रिप्लेस, और इनको अच्छे से साफ कर लेंगे। इस तरह से अब इन पे पेस्ट लगा लेंगे अच्छे से। ड्राई सोल्ड नहीं करना है हमें, स्मूथ सोल्डिंग करनी है, तो पेस्ट बहुत ज़रूरी है। अब जो बड़ी साइज़ की जो पिंस हैं, जी बड़ी साइज़ की पिंस को काट देंगे इसमें से। अब इसमें देख लेते हैं, जो हमारा राइट साइड का है ये पार्ट बी है, इसको बोलते हैं पार्ट बी। पार्ट बी में राइट साइड जो होता है वो ब्लैक रहता है, तो इसमें ब्लैक वायर कौन सा है, ये वाला, तो इसको राइट साइड में रखना है। और शुरू करते हैं, राइट साइड वाला लेफ्ट साइड। उसके बाद आर के बाद डब्लू, डब्लू के बाद जी, जी के बाद बी यानी ब्लैक। थोड़ा सा सोल्ड बड़ा हो गया है, इसको काट लेंगे। बड़ा नहीं रखना है, नहीं तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा।
और हमारी सोल्डिंग हो गई है कंप्लीट। अब जो ये प्लास्टिक निकली थी इसके अंदर से, ये हमारी ग्लो स्टिक है। इसको रखेंगे इसके ऊपर इस तरह से, और इसे इसी पे पिघला देंगे। बहुत ही मजबूत जोड़ लगता है इससे। सेम इस तरफ से भी करेंगे। ये हमारा इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। बिल्कुल नई डेटा केबल बनने के लिए हमारी रेडी हो गया है आइटम। और अब चाहो तो जो ये निकाले थे क्लिप, इसको इसमें लगा दो, और अगर नहीं लगाना चाहते हो तो एम सील का यूज करो, सबसे बेटर है। एम सील देखो कैसे लगानी है, अभी आपको बताते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये पूरा ब्लैक ना हो जाए। अब इसको 2-2.5 घंटे के लिए छोड़ देंगे सूखने के लिए।